अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जनरल इलेक्ट्रॉनिक। गाइस हम एक बिल्डिंग की पार्किंग में हैं और इस बिल्डिंग का चिलर लगे हुए हैं ऊपर, तो उनमें कुछ प्रॉब्लम है। तो गाइस वो देखेंगे, तो चलते हैं रूफ पे। बेसमेंट 2 है गाइस, लिफ्ट में हम आ चुके हैं और P2 इसका रूफ है। बेसमेंट 2 में 17 फ्लोर की ये बिल्डिंग है और रूफ पे जा रहे हैं। तो इस बिल्डिंग के रूफ पे लगा हुआ है चिलर, तो वो देखेंगे चल के। ये हम टॉप फ्लोर पे आ गए हैं। इससे ऊपर भी सीढ़ी के रास्ते ऊपर जाना पड़ेगा, एक फ्लोर लिफ्ट रूफ तक नहीं जाती। ये डोर है, यहाँ पे गाइस चिलर लगे हुए हैं। इनकी रिव्यू आप लोग के साथ मैं शेयर करूंगा कि इनमें क्या क्या लगा हुआ है, कौन सा कंप्रेसर है, किस तरह काम कर रहा है। कैरियर के चिलर लगे हुए हैं, तो देखेंगे कि इन चिलर में क्या क्या लगा हुआ है और ये किस तरह काम कर रहे हैं। तो गाइस ये एक चिलर है और यहाँ तक एक चिलर है और इसके आगे ये दूसरा चिलर लगा हुआ है और इसी तरह 2 चिलर ये दूसरी साइड में लगे हुए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसका मॉडल नंबर दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है 30GTH330A, इसका मॉडल नंबर है। तो गाइस ये एक चिलर में 6 कंप्रेसर हैं, 3 ये कंप्रेसर हैं और 3 इधर कंप्रेसर हैं। तो 2 सिस्टम बनाए गए हैं, ये तीनों को आपस में जॉइंट किया गया है। ये ऑयल के लिए तीनों को आप एक दूसरे के साथ जॉइंट किया गया है और यहाँ भी ऐसे है। इसी तरह डिस्चार्ज और सेक्शन लाइन को भी आपस में जॉइंट किया गया है तीनों कंप्रेसर की। ये आप देख सकते हैं, ये डिस्चार्ज लाइन है, ये दूसरे की और ये आगे तीसरे की। इन तीनों को ये एक पाइप के ज़रिए जॉइंट किया गया है। इसकी डिस्चार्ज भी आगे यहाँ लगी और ये आगे वाले कंप्रेसर की डिस्चार्ज, यानी इन तीनों को मिला के एक सिस्टम बनाया गया है। ये डिस्चार्ज लाइन के ज़रिए जो कंप्रेसर है गैस को हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर के साथ कंप्रेस कर रहा है और इस लाइन के ज़रिए तीनों कंप्रेसर की जो गैस है वो कंडेंसर में जा रही है। और इसी तरह आगे वाले जो 3 कंप्रेसर हैं इस चिलर के, उसकी भी गैस तीनों कंप्रेसरों की इकट्ठी करके डिस्चार्ज पाइप के ज़रिए, एक ही पाइप के ज़रिए कंडेंसर में जा रही है। और कंडेंसर से जब गैस की जो कंडेंसेशन है यानी उसकी हीट है वो रिड्यूस हो जाती है। कंडेंसर फैन लगे हुए हैं, ये एयर टाइप चिलर है, एयर कोल्ड चिलर भी इसे बोलते हैं। तो क्योंकि इसके कंडेंसर को फ़ैन के ज़रिए ठंडा किया जाता है। फ़ैन जो है कंडेंसर में से हवा खींचते हैं और इसकी जो गैस है वो ठंडी हो जाती है, तो कंडेंसर में जा रही है। और कंडेंसर से दोनों सिस्टम यानी 3 ये वाले कंप्रेसर और 3 वो जो आगे कंप्रेसर लगे हैं, उन तीनों की गैस जो है ये लिक्विड लाइन के ज़रिए वापस आ रही है। वापस आके ये 2 ड्रायर को फिल्टर शेल लगे हुए हैं, इनके ज़रिए यहाँ पे गैस जो है वो गैस में जो मॉइस्चर होता है या कोई पार्टिकल या कोई डस्ट वगैरह होती है वो यहाँ पे इन फिल्टर में, इसके अंदर शेल के अंदर फिल्टर है वहाँ पे रुक जाती है। और ये साइड ग्लास लगे हुए हैं, यहाँ से फिर प्योर गैस जो है निकलती है। और ये 2 एक्सपेंसिव वाल लगे हुए हैं ये दोनों सिस्टम के लिए। वो
ये दो एक्सपेंसिव वाल लगे हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक एक्सपेंसिव वाल हैं। इनके ज़रिए जो है गैस को शेल में स्प्रे करवाया जाता है, वेपोरेटर में स्प्रे करवाया जाता है। वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसका वेपोरेटर है, ये जो ब्लैक कलर का है, यहाँ तक आया हुआ है। तो इसमें यहाँ पे वाल लगे हुए हैं। ये वाल जो हैं ये शेल में जो स्प्रे करवा रहे हैं, और स्प्रे शेल के अंदर जो ट्यूब है उनमें स्प्रे करवा रहे हैं। वो ट्यूब ठंडी होती हैं और बाद में ये जो गैस है ये रिटर्न पाइप है, ये रिटर्न पाइप के ज़रिए वापस तीनों कंप्रेसरों में जा रहा है। सेक्शन पाइप को भी तीनों कंप्रेसरों का सेक्शन पाइप जॉइंट किया गया है, वो भी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये देखें, ये सेक्शन है, ये लाइन, इसी तरह आगे वाले का, इसी तरह तीसरे का, ये तीनों को जॉइंट करके ये शेल में भेजा गया है। तो ये 6 कंप्रेसर हैं, इसमें 6 के लिए 2 सिस्टम बनाए गए हैं। तो इस तरह गैस सर्कुलेट करती है। और गैस ये जो ब्लैक कलर का आपको नज़र आ रहा है ये आगे तक जा रहा है। ये इसका वेपोरेटर है, शेल है, हीट एक्सचेंजर भी इसको बोलते हैं, शेल एंड ट्यूब टाइप हीट एक्सचेंजर। उसके अलावा ये इस पाइप के ज़रिए शेल में जो है वो पानी एंटर हो रहा है। ये गेट वाल लगा हुआ है, अगर कभी पानी को बंद करना हो तो बंद कर सकते हैं। ये देखें लिखा हुआ है वाटर इन, यहाँ से इस पाइप के ज़रिए वाटर इन हो रहा है। यहाँ पे एक गेज लगी हुई है जिसके ज़रिए हम देख सकते हैं कि पानी में किस फ्लो से, किस स्पीड से पानी घूम रहा है। ऑलमोस्ट 3 बार प्रेशर इसमें है। इसके नीचे एक वाल लगा हुआ है, कभी भी हमने गेज को बंद करना, चेंज करना है तो इस वाल को बंद करके ये गेज चेंज की जा सकती है। इसके अलावा ये एक टेम्परेचर मीटर लगा हुआ है जो कि हमारे जो पानी इन हो रहा है शेल में उसका टेम्परेचर बताता है। और यहाँ से पानी जो है बाहर आ रहा है इस पाइप के ज़रिए, देख सकते हैं वाटर आउट लिखा हुआ है। और यहाँ पे एक फ्लोट स्विच लगा हुआ है जो कि कभी पंप वगैरह, पंप जो है चिलर के वो ना रन करें तो ये सिस्टम को ऑफ करवा देता है। इसी तरह इसमें इस पाइप में भी एक गेज लगी हुई है जो कि प्रेशर बताती है, और एक टेम्परेचर मीटर लगा हुआ है जिसके ज़रिए हम इस लाइन की टेम्परेचर, जो पानी का टेम्परेचर है उसको चेक कर सकते हैं। इसके अलावा एक सेंसर लगा हुआ है जो कि लिविंग वाटर को, जो पानी बाहर जा रहा है उसका टेम्परेचर को सेंस करके डिस्प्ले को बताता है। इसके अलावा कंप्रेसरों के जो ब्रेकर हैं वो इसके अंदर लगे हुए हैं। ये बॉक्स बनाया हुआ है इसके अंदर, आप देख सकते हैं कंप्रेसर A1 2, ये कंप्रेसर A3, ये A1 A2 A3, इनका एक सिस्टम बना हुआ है तीनों को इकट्ठा करके। और B3 B2 और B1 इन तीनों को इकट्ठा करके एक सिस्टम बनाया गया है। इसके अलावा इसके अंदर इसके कॉन्टैक्टर लगे हुए हैं, वो भी दिखा देता हूँ। ये कंप्रेसरों के कॉन्टैक्टर लगे हुए हैं जिनके ज़रिए कंप्रेसर ऑपरेट होते हैं। इसी तरह इसके अंदर भी 3 कॉन्टैक्टर लगे हुए हैं। तो ये मेन लाइन है जिसके ज़रिए कंप्रेसरों को सप्लाई जा रही है। इसी तरह ये दूसरा चिलर है, एक इस साइड में तीसरा और एक इसके आगे, 4 चिलर यहाँ पे लगे हुए हैं। गैस ये कंप्रेसर है, इसमें ये ऑयल प्रेशर स्विच लगा हुआ है जो कि कंप्रेसर में अगर ऑयल प्रेशर किसी वजह से कम हो जाए तो कंप्रेसर को ट्रिप करवा देता है। ऑयल प्रेशर स्विच लगा हुआ है। यहाँ पे एक सेक्शन वाल है जिसको बंद करके इस पाइप को बंद किया जा सकता है, गैस बंद की जा सकती है। इसके अलावा ये कंप्रेसर के हेड हैं, 1 2 3 कंप्रेसर के हेड ये लोडिंग एंड लोडिंग है। इसके अलावा कंप्रेसर के पीछे एक साइड ग्लास होता है जिसमें से हम कंप्रेसर को ऑयल का लेवल चेक कर सकते हैं। ये एक हाई प्रेशर स्विच लगा हुआ है। यहाँ पे डिस्चार्ज लाइन का वाल लगा हुआ है।
गाइस अब मैं आप लोग को इसका डिस्प्ले दिखा देता हूँ। इसके अंदर इसका डिस्प्ले लगा हुआ है गाइस, ये इसका डिस्प्ले है। ये फैन के कॉन्टैक्टर लगे हुए हैं। ये फैन के लिए ब्रेकर लगे हुए हैं। फैन की जो कंडेंसर मोटरें हैं वो कहीं ख़राब हो जाए तो ये ब्रेकर ट्रिप हो जाते हैं। इसके अलावा सर्कल लगे हुए हैं जो कि सारे सिस्टम को अपडेट कर रहे हैं। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं। ये इसका डिस्प्ले है। यहाँ से हम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसकी फैन मोटर भी मैं दिखा देता हूँ आप लोग को। गाइस ये फैन मोटर लगी हुई है। 3 कंप्रेसर के लिए 6 फैन मोटर और दूसरे जो 3 हैं उनके लिए आगे 6 फैन मोटर लगी हुई हैं। यानी ये 3 कंप्रेसर को जॉइंट करके एक सिस्टम बनाया गया है, तो उससे एक सिस्टम के लिए 6 कंप्रेसर। या ये इसके कंडेंसर हैं। इसके अलावा दूसरी साइड में भी इसके कंडेंसर हैं। ये भी इसके कंडेंसर हैं। गाइस वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दो। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि मैं HVAC से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता ही रहता हूँ। और गाइस बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिल